जीट का परवाजी टेका नुस्खा ईशा नोट कर लें। एक टेका नीरोबीन, एक टेका मीथी कोबाल, एक टेका डिकाड्रान, एक टेका एवल 25, एक टेका डिस्का मीथी सुल, एक डरॉप चेना 200, एक डरॉप चिनाई 30, एक पंसलीन 5 लाख पाउडर 2 चटकी पाउडर लेना है। बनाने का तरीका, इन तमाम चीजों को अच्छी तरह मिक्स कर लें। इस्तेमाल करने का तरीका, रात 12 बजे फी कबूतर एक एक सीसी देना है। सुबह कबूतर उड़ा दें, इंशाअल्लाह कबूतर लंबी प्रवास करेगा। शुक्रिया।